खांसी को बिल्कुल भी हल्के में न लें। चेस्ट इन्फेक्शन चुपचाप स्टार्ट हो जाता है। खांसी का 7 दिन से ज्यादा रहना, चेस्ट कंजेशन या चेस्ट में दर्द रहना, चेस्ट में भारीपन रहना, सांस फूलना, बुखार होना और थकान रहना, इन साइंस को बिल्कुल भी इग्नोर ना करें। तुरंत अपने डॉक्टर को दिखाएं। अर्ली ट्रीटमेंट, फास्ट रिकवरी। उम्मीद है ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो शेयर करें और मुझे फॉलो करें। धन्यवाद।